आज मेरे एक प्यारे कस्टमर ने जो है ना मुझे ये हवाई का मॉडल दिया कि ये ऑन नहीं हो रहा है, मेरे हाथ से गिर गया था। तो मैंने इसका बैग गर्म करके जो है ना डायरेक्ट बैग खोल दिया। बैग खोलने के बाद मैंने देखा तो बैटरी का स्ट्रिप तो उड़ गया था, तो इसलिए मैंने जो है ना इसका स्ट्रिप रिपेयर किया। स्ट्रिप रिपेयर करने के बाद मैंने देखा तो इसके बटन भी सारे उड़ गए थे। तो मैंने इसके लिए नए बटन मंगवाए और उसमें जो है ना बटन फिट कर दिया। बटन लगाने के बाद मैंने देखा कि सीट ऑन हो रहा है कि नहीं, तो बटन सही तरीके से काम कर रहे थे। तो बटन लगाने के बाद जो है ना मैंने सीट के बैग पर गम लगा और पट्टी से